बहुत गुस्सा आ जाता है और अपने बेटी को वापस घर ले जाने लगता है। जैसे ही उस लड़की के पिताजी उसको घर ले जाने की कोशिश करते हैं, वैसे ही लड़के की माँ और उसका पति दोनों गुस्से में बोलने लग जाते हैं कि तुम इसे नहीं ले जा सकते। इसे सुनकर लड़की के बाप को बहुत गुस्सा आ जाता है और वापस आकर लगातार उसको 3 या 4 थप्पड़ मार देता है और कहता है कि अब पता चला कि तुमने एक औरत पर हाथ उठाने से पहले सोचा कि उसे दर्द होगा या नहीं। मेरी बेटी का इतना बुरा हाल तुम सबने मिलकर कर दिया। मैं ले जाऊंगा, देखता हूँ कौन मुझे रोकने की कोशिश करता है। फिर लड़की के पिताजी अपनी बेटी को अपने घर वापस ले जाने लगते हैं। दोस्तों, क्या इस समाज में अभी भी दहेज परंपरा को रोकना चाहिए? आपको क्या लगता है? हमें आवाज उठाना चाहिए? कमेंट करके बताएं। अगर सहमत है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके जाना।